हाय फ्रेंड्स, आई एम रूमा द लास्ट स्टेज ब्रेस्ट कैंसर सर्वाइवर। मेरी हिंदी बहुत ख़राब है, प्लीज़ थोड़ा सा कोशिश कीजिए उसको थोड़ा समझने के लिए। तो मैं जो कुछ ज़िंदगी में आफ्टर माय केमोथेरेपी, आफ्टर माय लास्ट स्टेज कैंसर, बहुत तूफान मेरे ऊपर से गई थी 4 साल 5 साल तक। और जो मैंने किया ये तीन साल 4 साल, वही बात मैं आपके साथ में शेयर करती हूँ। और पिछले वीडियो में मैंने आपको दिखाई थी जो गुआवा लीव्स से मैं जो टी मैं कंटिन्यू करती हूँ, मतलब 9 दिन मैं पीती हूँ। और फिर उसके बाद मैं कौन सा टी मैं बना के पीती हूँ, मतलब हर्बल टी नेचर से क्या पत्ता मैं उठा के मैं टी पीती हूँ और कैसे उसको बनाती हूँ, कितना पत्ते लेती हूँ, वो मैं आपको आज मैं दिखाऊंगी। कोशिश कीजिए वो पीने के लिए। आज तो ये हमारी शरीर और हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। देखिए, मैं जो चीज़ फॉलो करती हूँ वही बात मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए देर किस बात की, देख लेते हैं कैसे मैं बनाती हूँ। अपना हाथों से मैं बनाती हूँ, क्योंकि मैं ये नहीं चाहती कि मैं अपने आप को पेशेंट सोचूं। मुझे कैंसर हुई थी, लास्ट स्टेज में हुई है, मैं शायद मर जाऊंगी, नहीं बाबा मैं नहीं काम करूंगी, ऐसा नहीं सोचती हूँ। कि इसलिए मैं नहीं सोचती, अगर मैं ऐसे सोचूं तो मैं मेंटली वीक हो जाऊंगी। और हाँ, इसीलिए मैं बहुत सारे चीज़ मैं करती हूँ मेरी ज़िंदगी थाम ना जाए और ये आगे बढ़े और आपके साथ मैं बात कर सकती हूँ। ये करती तो थोड़ा बहुत कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। तो मैंने कोशिश कर रही हूँ, आई एम ट्राइंग माई बेस्ट अच्छी वीडियो आपके लिए लेने के लिए, जो मैं अपना लाइफस्टाइल लिए मैंने अपनाया। धीरे धीरे मैं बहुत कुछ आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ तो दूसरा टी क्या है, मैं पीती हूँ। हो सकता है आप अगर ये फॉलो करेंगे आप कभी हो सकता है कुछ बहुत सुंदर बेनिफिट मिल जाए। तो चलिए देख लेते हैं। चलिए ये देखिए, ये पत्ते से मैं अभी टी बनाऊंगी, ठीक है, मेरी हर्बल टी। तो ये क्या पत्ते हैं, ये सबको पता है, तुलसी के पत्ते हैं। इससे मैं कैसे बनाऊंगी और कैसे पीती हूँ, चलिए देख लेते हैं। देखिए अभी मैं गैस को ऑन करती हूँ। गैस को ऑन कर लिया। अच्छा, ये एक मेरी बाटी है, इसमें मैं 1 ग्लास ऑफ वाटर इसमें डाल दूंगी। ये 1 ग्लास ऑफ वाटर जरूरी है, ठीक है। एमनी नॉर्मल जो वाटर है वही वाटर है, डाल दिया। ये बॉइलिंग मैंने डाल दिया। एबार इसमें तुलसी के पत्ते मैं डाल दूंगी, ठीक है। इधर कितना पत्ते हैं देखिए, 1 2 3 4 5 6, थोड़ा सा छोटा छोटा है तो थोड़ा सा इतना सा 6-7 तुलसी के पत्ते मैं इसमें डाल दूंगी, ठीक है। ये तो 1 ग्लास ऑफ वाटर में ये 6-7 तुलसी के पत्ते मैंने ये वॉश कर लिया। वॉश कर लीजिए अच्छा से, नहीं तो गंदा हो सकता है। वॉश कर लीजिए, कितना सुंदर डाल दिया। अभी मैं इसको बॉइलिंग पॉइंट में आ जाए तो इसको मैं कवर कर दूंगी कोई कवर से। तो बॉइलिंग पॉइंट में इसको आने दीजिए। आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा बबल्स हो रही है इसका अंदर, ठीक है। तो बॉइलिंग पॉइंट में ये लगभग आ गई। बॉइलिंग पॉइंट में ये लगभग आ गई। ये जो प्लेट है इससे मैंने ढक देती हूँ और गैस का जो फ्लेम है इसको लो कर दूंगी। लो करके इसको 5 मिनट तक अभी मैं बॉईल करूँगी। गैस का फ्लेम लो कर दिया, अभी 5 मिनट तक इसको बॉईल कर दूंगी, बॉईल करने के लिए छोड़ दूंगी। तो ठीक है, 5 मिनट इसको बॉईल करने दीजिए। देखिए बॉईल हो रही है, जो स्टीम निकल रहा है ये बॉईल हो रही है। अभी तक 5 मिनट नहीं हुआ। हाई फ्लेम्स 5 मिनट हो गए। तो इसको मैं अभी उतार दूंगी। हाँ, ये जो कवर है इसको उतार के मैंने हटा दिया और इसको गैस को ऑफ कर देती हूँ। और इसको ये कप है, इसको
स्टैंड का इसको मैं छाननी से छाक लूंगी। तो ये देखिए बहुत गर्म है, इतना गर्म खाऊं तो क्या होगा, जल जाएगा सब। अच्छा इसको थोड़ा सा मैं अभी कूल डाउन करूंगी, ठीक है? तो थोड़ा सा कूल डाउन करके कूल डाउन कीजिए। तो वो जो चाय मैंने बनाई तुलसी की पत्ते से, तो वो अभी कूल डाउन हो गई। तो मिश्री है, ये आप मिला सकते हैं या हनी आप मिला सकते हैं, अच्छी क्वालिटी होना चाहिए। लेकिन शुगर नो नो नो, जगर ही आप मिला सकते हैं। और इसमें आज मुझे फ्लावर में नहीं मिली है, तो इसीलिए मैंने ये जो तुलसी के पत्ते मैं इधर रखूँ और इधर रख के मैं इसको पीऊँगी। लेकिन मैं घर में नहीं पीऊँगी, मैं ऊपर जाऊँगी छत पर। चलिए आप भी मेरे साथ। मैंने छत पर आ गई, देखिए अच्छी लग रही है ना, जो पत्ते हैं कोकोनट। तो चलिए मैं पीती हूँ, थोड़ा थोड़ा करके पीजिए तो अच्छी लगेगी। तो तुलसी लीफ से जो ड्रिंक्स मतलब चाय टी मैंने बनाई, वो आप थोड़ा सा कोशिश कीजिए। बहुत ख़त्म हो गई और आप भी कोशिश कीजिए ऐसे घूमते घूमते खाने के लिए, बहुत ही अच्छी लगेगी। और चलिए फिर इसका बेनिफिट मैं बताती हूँ। मैं इधर आई हूँ, घर में जाके मैं आपको बताऊंगी इसका बेनिफिट क्या है। चलिए जाती हूँ। चलिए मेरे साथ, मैं भी जाती हूँ, फिर बताती हूँ इसका बेनिफिट। और ये जो तुलसी के पत्ते, इसका बेनिफिट्स क्या है ना? हम लोग की इसको पीऊंगी, मैं पीती हूँ, मुझे ज़रूर बेनिफिट्स कुछ हुआ है, इसीलिए मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। आप लोग तो जानती है मैं लास्ट डिस्टेंस से सर्वाइवर हूँ। देखिए बाहर से सनलाइट आ रही है, कितनी अच्छी लग रही है, बाहर से सनलाइट आ रही है। अच्छा ये तुलसी के पत्ते जो हर्बल जो टी आपको मैं बना के दिखाया, तुलसी के पत्ते सबको पता है, ये कॉफ एंड कोल्ड के लिए बहुत फेमस है। बच्चों को ये खिलाया जाता है, तो हम लोग ये जानती हूँ, लेकिन हम लोग अभी भूल चुके हैं और हम लोग ये सब हम लोग अभी फॉलो अप नहीं करते। तो तुलसी के पत्ते को जो बेनिफिट है, ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। नंबर 1 कॉफ कोल्ड के लिए ये बहुत अच्छा है। उसके बाद इम्यूनिटी पावर देता है हमारा बॉडी में, और क्या हमारा बॉडी डिटॉक्सिफाई करती है बॉडी में, हमारा बॉडी में एनर्जी देता है। देखिए मैं तो 8 to 9 डेज मैं इसको पीती हूँ एम्प्टी स्टोमक में। ज़्यादा से ज़्यादा मैं इवनिंग में मतलब 5 बजे मैं इसको ड्रिंक करती हूँ। 1 ग्लास मैं बना लेती हूँ खुद, नहीं तो मैं किसी को नहीं बोलती हूँ थोड़ा सा चाय बना के, नहीं मेरी बाबा, मैं नहीं, खुद बना के मैं पीती हूँ। और आप भी कोशिश कीजिए ये पीने के लिए। मुझे बेनिफिट हुआ है, हो सकता है आपको भी बेनिफिट हो जाए, ऐसा भी हो सकता है। इसका कोई साइंटिफिक प्रूफ तो मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं जो फॉलो करती हूँ वही बात मैंने आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप लोग सोच सकते हैं जी बाबा मैं इतना क्यों हंसती हूँ मैं इसलिए क्योंकि मुझे नई जिंदगी मिली, इसलिए हंसती हूँ। मैं जिंदा हूँ इसलिए हंसता हूँ। पहले तो मैं सोची नहीं कि मैं बच जाऊंगी, मैं सोचती शायद मैं भी मर जाऊंगी, लास्ट स्टेज में हूँ। तो जो भी हो आप लोग सब खुश रहिए, हैप्पी रहिए। और प्लीज ये चाय ड्रिंक कीजिए। तो ये जो नेचुरल जो ट्री है हमारा नेचर मदर ने हम लोगों को दिया है, इसको थोड़ा सा पीजिए। अगर मन चाहे बाहर का जो चाय है पिएंगे आप, तो एक काम कीजिए ना, वीकली 1 टाइम पीजिए, ज्यादा नहीं, वीकली 1 बार पीजिए और 6 डेज ये चाय पीजिए। अच्छा तुलसी के पत्ते की चाय मैं
8 to 9 डेज मैं पी थी, उसके बाद मैं स्टॉप कर दी। जितना ही अच्छा हर्बल हो कंटिन्यू नहीं करना चाहिए, इसको मैं स्टॉप कर देती हूँ। फिर दूसरा एक टी बना के मैं पीती हूँ। तो दूसरा टी मैं क्या बनाती हूँ मैं अगले वीडियो में दिखाऊंगी। फिर भी हो सकता है मैं जो शेयर करती हूँ वो आप थोड़ा सा फॉलो करें, आपका भी बेनिफिट हो जाए, ऐसा भी हो सकता है। और टाटा बाय बाय, सब हैप्पी रहिए, खुश रहिए, बी हेल्दी एंड फिट।